आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप मैसेज आता है, व्हाट्सएप का मैसेज नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पे आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आती है, साउंड नहीं आता है, तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए, फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए। नीचे आएंगे तो अब ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऊपर ये मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा, ऐप मैनेजमेंट आएगा, तो इस पर आप क्लिक करिए। ये ऐप मैनेजमेंट ओपन होने के बाद फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद अब आप नीचे आइए। नीचे आएंगे तो अब आपके फ़ोन में इस तरीके से व्हाट्सएप आएगा, तो यहाँ पे आप ये व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। व्हाट्सएप पे क्लिक करेंगे तो अब नीचे आइए, नीचे ये नोटिफिकेशंस आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन, आपके फ़ोन में ये बंद है तो आप इसे ऑन करिए। ये ऑन होने के बाद नीचे आइए, साउंड वाइब्रेशन आपके फ़ोन में बंद है तो इन दोनों को ऑन करिए। ये सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद बैक आइए। अब अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन करिए, ऊपर राइट में 3 डॉट पे क्लिक करिए, सेटिंग पे क्लिक करिए, नीचे नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए, ऊपर राइट में 3 डॉट पे क्लिक करिए, रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक करिए, नीचे रीसेट पे क्लिक करिए। तो ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होता है। तो ये सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद अपने फ़ोन में सेटिंग में साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। यहाँ पे नीचे आइए, नीचे चेक करिए साइलेंट मोड ऑन है तो इसे बंद करिए। और नीचे आइए, और नीचे आएंगे तो ये DND आएगा, DND पे क्लिक करिए। अगर ये DND ऑन है तो ये DND बंद करिए। तो इस तरीके से आप ये प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।